Just look at the camera. Hello to camera. Hi, hello. सामने हमारा फर्स्ट गोल्फ कोर्स, बड़ा रैपिड है, बोले गंगे मैया की तो फॉरवर्ड पैडल। बस ये ऐसे ही रहना, भैया थोड़ा तेज चलाइए, ये एंट्री गलत नहीं होनी चाहिए, फिर सीन हो जाएगा। भाई इतना नहीं, ये बस forward on. Okay, stop. ऊपर देख सकते, ऊपर देख। Forward on. Forward on. Continue क्या है? हाँ देख, कट। हाथ पे निकाल दे। Okay, stop it. So guys, look at the camera, make some noise. I will say गंगे मैया की जय। मजा है गोल्फ कोर्स में।